पोर्टेबल स्विंग मशीन। दोस्तों, जब भी हम कपड़े टेलर के पास सिलवाने के लिए जाते हैं तो हमारे बहुत सारे पैसे खर्च हो जाते हैं। घर में हम सुई धागे से सिलाई करते नहीं हैं क्योंकि उसमें बहुत टाइम लगता है और कपड़े अच्छे से सिलते भी नहीं हैं। बड़े स्विंग मशीन भी काम के हैं नहीं, घर में ज़्यादा जगह नहीं है रखने की और ख़रीदने का खर्चा भी अलग से है। ये सस्ता मिनी स्विंग मशीन इन सब प्रॉब्लम्स का निवारण है। ये कपड़ों को अच्छे से सिलता है, एकदम टेलर की तरह। आप इस मशीन के साथ कपड़ों को तुरंत ही सिल सकते हैं। साथ ही साथ इस स्विंग मशीन के साथ आपको दूसरे टूल्स भी दिए गए हैं ताकि आपको सिलाई करते समय कोई परेशानी ना आए। ये बैटरी और वायर्स दोनों पर ऑपरेट होते हैं।